واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا صلى محمد عليه محمد صلى الله عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا نبي الله صلى الله عليك يا امين الله صلى الله عليك يا خليفه الله في ارضي صلى الله عليك يا خير خلق الله صلى الله عليك يا قاتم النبي يعني ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا ياسب الدين صلى الله عليك يا حاكم يوم الدين صلى الله عليك يا امام المتقين صلى الله عليك يا ولي المؤمنين صلى الله عليك يا امير المؤمنين علي ابن ابي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا بنت نبي الله صلى الله عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليك يا بنت حبيب الله صلى الله عليك يا بنت امين الله صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا ابن رسول الله صلى الله عليك يا ابن نبي الله صلى الله عليك يا ابن امير المؤمنين صلى الله عليك يا ابن فاطمة الزهراء صلى الله عليك يا صراط الله صلى الله عليك يا نور الله صلى الله عليك يا حسن ابن علي المجتبى حجته لا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين اللهم صل على محمد الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية سيدي مولاي أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد قال الله تعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين إنما هو صلاة الخاسرون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللہ تعالی سورة مومنون میں ارشاد فرماتا ہے کہ مومن کون ہے اللہ اس سورے کا نام ہی رکھا ہے مومنون یعنی مومن کی جمع کو مومنون کہتے ہیں قد افلح مومنون کامیاب ہے وہ کون جو مومنون ہے جو مومن ہے کامیاب ہے وہ لوگ جو مومن ہے یعنی اللہ کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے اللہ کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے اگر مومن ہو تو کامیاب ہے پہلی آیت میں اللہ کہتا ہے کہ میں نے کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے کامیابی اس دنیا میں کامیابی آخرت اگر مومن ہو تو کامیابی کا مزہ چکھو گے اگر مومن نہیں ہے تو خسارہ ہے بار بار اللہ کہہ رہا ہے کہ میں کامیابی مومن کے ہی لیے لکھا اگر تمہاری نماز کامیاب ہونا چاہیے تو کیا چاہیے تم کو مومن بننا چاہیے تمہارا ہر عمل تب تک
कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंच सकता जब तक तुम्हारी फितरत मोमिनों वाली ना हो। तुम्हारी रिसालत रिसालत के उरूज पे नहीं पहुंच सकती जब तक तुम रसूल के साथ मोमिन भी हो। तो इमाम अव्वल है, अली इमाम अव्वल है, लेकिन अली का सुन्ने मशहूर लखब क्या है, क्या है? वलियुल मोमिनीन। अली कौन? जो हर मोमिन का वली है, हर मोमिन का वली है। यानी वली कौन होता है? जब आप एक टीम में जाते हैं, जो टीम में सबसे बेहतरीन होता है वो टीम का कैप्टन होता है, वो टीम का लीडर होता है। लीडर को कहते हैं वली, लीडर को कहते हैं वली। आपको हिदायत देने वाला वली कौन है? अल्लाह। यानी अल्लाह आपकी हिदायत वाला लीडर है, आपको हिदायत पहुंचाने वाला अल्लाह, तो अल्लाह वली है। अल्लाह तक आपको पहुंचाने वाला एक लीडर है, वो कौन है? मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत तब तक समझ में नहीं आती जब तक अली की लीडरी समझ में ना आए। तो इसलिए रसूल बार बार कहते थे या अली अंता वलीउल मोमिनीन। अल्लाह वली, रसूल वली और अली वली। किसका वली? सिर्फ मुसलमानों का वली नहीं, सिर्फ मुत्तकियों का वली नहीं। अली वली है तो किसका वली है? सालेहीन का नहीं, बल्कि मोमिनीन का वली। अगर तुमको विलायत अली कुछ साबित करना है कि अपनी फितरत पे विलायत अली को बसाना है, तो तुमको पहले अपनी फितरत मोमिनों वाली बनाना पड़ेगा। अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कह रहा है अल्लाह कि अली अली मोमिनों का वली है। और अल्लाह कहते हैं कुरान में कि कामयाब कौन है? वही है जो मोमिन हो। रसूल अकरम क्या सिर्फ रसूल थे? रसूल के साथ रसूल अकरम, रसूल के साथ रसूल अकरम, सिर्फ रिसालत थी रसूल के पास, इमामत भी थी, सिर्फ इमामत और रिसालत थी रसूल के पास, मासूमियत भी थी। क्या सिर्फ रिसालत इमामत और मासूमियत थी रसूल के पास? रसूल रसूल से पहला सवाल क्या हुआ? जब जिब्राइल आए गारे हिरा में, तो रसूल को क्या कहा गया? रसूल को बोले कि पढ़ो। किसके नाम से पढ़ो? अल्लाह के नाम से पढ़ो। तो अब रसूल, अब अगर मैं शब्बर को बोल दूं या एजाज को बोल दूं या किसी और को बोल दूं कि भाई तुमको ये अमल करना है, अब जब तक शब्बर को मेरे ऊपर ईमान नहीं होगा, शब्बर को अमल नहीं करेंगे, शब्बर वो मेरी खौल को हल्के में ले लेंगे। तो यहाँ पर जिब्राइल रसूल का ईमान बता रहे थे। ईमान के ईमान, ईमान की आखिरी मंजिल को कहते हैं मोमिन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईमान की आखिरी मंजिल को कहते हैं मोमिन। तो जिब्राइल क्या कह रहे थे रसूल को कि तुम्हारे कुछ कुछ इल्म है उस खुदा के नाम से, तो इखरा कि तुम अल्लाह के नाम से पढ़ो। तो रसूल ने सिर्फ एक बार कहा, मुझे तो पढ़ने नहीं आता, मुझे तो पढ़ने नहीं आता। तो जिब्राइल ने कहा नहीं या रसूल अल्लाह, पढ़िए, अल्लाह के नाम से पढ़िए। तो रसूल ने पढ़ना शुरू किया, तो देखो रसूल का ईमान कितना बड़ा था। तो रसूल का ईमान गैब पे था, उसी पे तो रसूल को तो कहते हैं मोमिन। मोमिन किसे कहते हैं? ईमाने कुल कुल, ईमाने कुल को मोमिन कहते हैं। ईमाने ईमाने कुल कुल यानी कंप्लीट कंप्लीट फेथ का नाम है मोमिन, कंप्लीट फेथ। तो रसूल को था कंप्लीट फेथ किस पे?
जिब्राइल पे, जिब्राइल के खौल पे रसूल जानते थे, अभी रिसालत का ऐलान नहीं हुआ था, रसूल जानते थे कि ये जिब्राइल है, ये आसमानी मखलूक है, ये जमीन पे आया है, ये अमीन है, ये अमीन है, मेरे पास एक अमानत लेके आया। क्या अमानत लेके आया? अल्लाह का एक पैगाम लेके आया। तो रसूल अपने ईमान का मौजिजा बता रहे थे, कह रहे थे कि मुझे ना कि सिर्फ मलाइका पे, मलाइका पे भरोसा है, बल्कि इनके खालिक पे भी भरोसा है। रसूल ने पढ़ना शुरू किया, रसूल ने पढ़ना शुरू किया। अभी इस्लाम आया नहीं था, अभी रिसालत आई नहीं थी। रिसालत आने से पहले, इस्लाम आने से पहले, ऐलान होने से पहले क्या अल्लाह बताना चाह रहा है कि रिसालत बाद में, ऐलान बाद में, मजहब बाद में, हर चीज बाद में। सुम्मे फर्स्ट क्या है? सुम्मे फर्स्ट है फेथ। फेथ है किससे मुंसलिक? फेथ है मुंसलिक मोमिन से। पहले रसूल को मोमिन बनना पड़ेगा, फिर खातिम नबी बनना पड़ेगा। पहले रसूल को मोमिन बनना पड़ेगा, क्योंकि रसूल की सदाकत रिसालत से पहले से मशहूर है। रसूल का ऐलान, रिसालत का ऐलान करने से पहले लोग रसूल को सादिक जानते थे। अब सादिक सिद्ध यानी सच्चाई किससे है? सच्चाई उससे है जिसको इल्मे गैब पे ईमान हो। और ईमान रुकून है मोमिनियत का। तो हर अमल से पहले एक फितरत की जरूरत है, एक फितरत की जरूरत है। उस फितरत का नाम क्या है? मुकम्मल ईमान, कंप्लीट फेथ, जिसे मोमिन कहते हैं, जिसे मोमिन कहते हैं। तो अल्लाह क्या कह रहा है कि कामयाब सिर्फ और सिर्फ मोमिन है। मुसलमान बाद सिर्फ मुसलमान होना कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंचाएगा, सिर्फ शिया होना कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंचाएगा, सिर्फ हुसैन कहना कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंचाएगा। रिसालत उरूज तक जब तक नहीं पहुंच सकती, जब तक रसूल को ये ईमान मुकम्मल ना हो कि ऐ रसूल अब वो ऐलान कर दो जिसके लिए तुमको हमने भेजा था, मगर अपने मुनाफिक साथियों से परेशान ना हो, हम उनको देख लेंगे। अल्लाह क्या कह रहा है सूरह मायदा में? क्या कह रहा है? इनके कुफ्र से, इनके मक्कारी से हम तुम्हें बचाएंगे। तो रसूल को मुकम्मल ईमान था, तो रसूल ने कहा मैं खुद तो बोला वहां का भी बोला। पहला कदम सक्सेस, उरूज कामयाबी की तरफ क्या है कि तुम्हारे अंदर मोमिन वाली फितरत हो। मैं फितरत बार बार लफ्ज फितरत क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं मोमिन के लिए? क्योंकि मोमिन आदमी पहले बन रहा है। जब तक तुम ईमान गैब पे ईमान नहीं लाओगे, जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहोगे, और जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहोगे तो मुसलमान नहीं बन सकते। तो तुमको पहले मोमिन बनना पड़ेगा, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह कह के मुसलमान बनना पड़ेगा। तो पहली मंजिल क्या है? पहला कदम क्या है कि तुमको कंप्लीट फेथ हो, और तुमको उस फेथ के भरोसे पे ऐलान करना है, तब तुम मुसलमान बन सकते। तो मोमिन होना फितरत में है, इंसान की फितरत में मोमिन होना है।
इसलिए अल्लाह क्या कह रहा है कि मैंने दो शजर बनाए, दो शजर बनाए, एक शजरे तैयबा, एक शजरे तैयबा, एक शजरे, एक शजरे खबीसा, एक शजरे तैयबा। इस शजर से सिर्फ हिदायत करने वाले आएंगे। तो अल्लाह क्या कहने वाला, अल्लाह क्या कहना चाह रहा है कि मैंने मोमिनत, मैंने कंप्लीट फेथ कहां रखा है, शजरे तैयबा में रखा है, और मैंने उसका ऑपोजिट, उसका बिलक्स, बिलक्स क्या है, काफिरत, मोमिनत की बिलक्स क्या है, काफिरत, और काफिरत कहां रखी है, शजरे खबीसा में रखी है। तो अब इंसान को जब तक शजरे तैयबा नहीं समझ में आएगा, उसको यह समझ में नहीं आएगा कि मोमिन कौन है, और जब तक मोमिन नहीं समझ सकते तो फितरत मोमिन नहीं आएगी। जब तक इंसान में फितरत मोमिन, जो अल्लाह की तरफ से दी हुई नेमत है, जब तक तुम उसको एनहांस नहीं करोगे, जब तक बढ़ाओगे नहीं, तुम अच्छे मुसलमान नहीं बन सकते, तुम अच्छे मुसलमान नहीं बन सकते, तुम अच्छे मुसलमान नहीं बन सकते। इसलिए जब मोमिन तुम्हारे अंदर कंप्लीट फेथ, मोमिनत के क्वालिटीज नहीं होते, तो तुम फिर कुरान उल्टा समझने लग जाते। तो कुरान को उल्टा इंटरप्रेट करने लग जाओगे, तुम मातम को उल्टा इंटरप्रेट करने लग जाओगे, हर ईमान से जुड़ी हुई चीज को गलत समझने लग जाओगे, हर ईमान से जुड़ी हुई चीज को शिर्क समझने लग जाओगे। तुमको शिर्क समझ में आने ही वाला नहीं जब तक तुम्हारे अंदर क्वालिटीज ऑफ मोमिन ना हो। जब तक तुम्हारे अंदर क्वालिटीज ऑफ मोमिन ना हो, तो क्वालिटीज ऑफ मोमिन कैसे आते हैं? अल्लाह कहता है कि मैं शजरे तैयबा में क्वालिटीज ऑफ मोमिन रखा हूं, क्वालिटीज ऑफ मोमिन रखा हूं, और सिर्फ मोमिन ही कामयाब है, सिर्फ मोमिन ही कामयाब है। फिर अल्लाह आगे बढ़ता है, पहले अल्लाह कहता है कि मोमिन कामयाब है। तो हमको अगर कामयाबी चाहिए, कामयाबी की सुम में छोटी छोटी, सुम में छोटी रिवॉर्ड, सुम में छोटा रिवॉर्ड, गिफ्ट, गिफ्ट कामयाबी का जन्नत, सुम में छोटा रिवॉर्ड कामयाबी का जन्नत, सुम में आखिरी रिवॉर्ड कामयाबी का फर्श अज़ीम। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, मुझे साबित करना है। कामयाबी का सुम में छोटा रिवॉर्ड जन्नत है, आखिरी रिवॉर्ड नारे हैदरी, आखिरी रिवॉर्ड फर्श अज़ीम है। क्यों? रसूल कहते हैं बाद करबला जब फरिश्ते जमीन से वापस आसमान में जाएंगे, तो उनके साथ ही फरिश्ते पूछेंगे, तुम लोग कहां से आ रहे हो कि तुम्हारे पास इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, तुम्हारा चेहरा इतना क्यों चमक रहा है, ऐसा चमक रहा, कभी तुम्हारा चेहरा आसमान से नहीं चमका। फरिश्ते पूछेंगे तुमने क्या अमल कर किया है जमीन पे कि तुम्हारे पास इतनी अच्छी वो आ रही है, खुशबू आ रही है, इतना तुम्हारा चेहरा चमक रहा है। तो जो फरिश्ते जमीन से आसमान पे जाएंगे कहेंगे कि हम अभी फर्श अज़ा से आ रहे हैं, फर्श अज़ा से आ रहे हैं, सलामत रहिए। अब जन्नत फरिश्ते रहते कहां पर? जन्नत, जन्नत पे उनका चेहरा उतना नहीं चमकता है जब वो फर्श अज़ा से वापस जाते हैं तब चमकता है। तो जन्नत द मोस्ट मिस्टिकल रिवॉर्ड ऑफ फेथ, आखिरी रिवॉर्ड ऑफ फेथ क्या है? वह है फर्श अज़ा, मारिफत हुसैन इब्न अली, मारिफत हुसैन इब्न अली, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। अल्लाह क्या कह रहा है कि कामयाबी सिर्फ सिर्फ मोमिन के हाथ में है, तवंगरी सिर्फ मोमिन के हाथ में है। तो इंसान को अगर कामयाब होना है
तो उसे मोमिन बनना पड़ेगा। और मोमिन पहला स्टेप है, जब मोमिन बनोगे भात मुसलमान बन सकते, जब पहले मोमिन बनोगे तो बाद मुत्तकी बन सकते। इसलिए अली की अगर विलायत हजम करनी है तो पहले सिफायत मोमिन पैदा करना पड़ेगा, पहले सिफात मोमिन अपने अंदर पैदा करना पड़ेगा। या यूं कहूं, जो अल्लाह ने सिफात मोमिन तुम्हारे अंदर ऑलरेडी रख चुका उसको इजहार करना पड़ेगा। इसलिए रसूल कहते हैं मन आरफे नफ्सा फकत आरफे रब्बा, के अपने नफ्स की मारिफत अपने रब की मारिफत है। और नफ्स या तो खबीस होता या मोमिन होता, नफ्स या खबीस होता या मोमिन होता, नफ्स को तुम तब्दील नहीं करते। इसलिए अली क्या कहते हैं, अली क्या कहते हैं, इंसान की फितरत नहीं बदलती, उसके हालात बदलते हैं। यानी तुम मोमिन पैदाशी हो, सिर्फ तुम्हारे हालात बदल सकते हैं, या तुम काफिर पैदाशी हो, तुम्हारे सिर्फ हालात बदल सकते हैं। यानी तुम्हारे हालात बदल सकते हैं, मगर फितरत नहीं बदल सकती, फितरत नहीं बदल सकती। क्या कहते हैं अली, इंसान की फितरत नहीं बदलती, उसके हालात बदलते हैं। यानी रिसालत थी मोहम्मद मुस्तफा की फितरत में, सदाकत थी मोहम्मद मुस्तफा की फितरत में। अब मैं तमीज बनने जा रहा हूं कि पूरा मेरा अशरा किस मौजू पे है। रिसालत मोहम्मद मुस्तफा की फितरत में थी, नबी औदा था मोहम्मद के पास, खातिम नबी औदा था मोहम्मद के पास, मगर मोहम्मद की फितरत में क्या थी, सदाकत अमानत, सदाकत अमानत शराफत, सदाकत अमानत शराफत, ये थी फितरत रसूल अकरम में। तो अब अपने को देखना पड़ेगा ये फितरत रसूल के पास आई कहां से, फितरत रसूल के पास आई कहां से। चौथे इमाम कहते हैं इंसान की फितरत उसके माँ के कोख से आती है, माँ के कोख से बाप के सुलूक से आती है। तो अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक थे अमीन थे, तो ये फितरत आई थी कहां से आई थी, ये आई थी शजरे तैयबा में से। तो शजरे तैयबा में का पहला जड़ कौन था, पहला जड़ था अब्दुल्लाह। जब तक अब्दुल मुत्तलिब की मोमिनत समझ में नहीं आएगी, रसूल समझ में आने वाले नहीं। सुभान अल्लाह, मुझे बहस ही नहीं करना है कि किसने कलमा पढ़ा किसने कलमा नहीं पढ़ा, किसने सुना किसने नहीं सुना, किसने देखा किसने नहीं देखा। मुझे ये साबित करना है कि रसूल बनने से पहले मोमिन थे, और मोमिन है फितरत से, और फितरत आती है माँ और बाप से, फितरत आती है माँ और बाप से। तो अब रसूल के बाप कौन थे, अगर रसूल मोमिन रसूल अमीन रसूल सादिक, तो लाजिम है अब्दुल्ला अमीन अब्दुल्ला मोमिन अब्दुल्ला सादिक अब्दुल्ला अमीन अब्दुल्ला मोमिन अब्दुल्ला सादिक। अब अब्दुल्ला कौन है, रसूल के वालिद है। अब्दुल्ला कौन है, रसूल के वालिद है। अब अब्दुल्ला के वालिद कौन है, अब्दुल्ला के वालिद कौन है, अब्दुल्ला के वालिद है अब्दुल मुत्तलिब। अब जब तक अब्दुल मुत्तलिब नहीं समझ में आएंगे, अब्दुल्ला नहीं समझ में आ सकते। जब तक अब्दुल मुत्तलिब नहीं समझ में आएंगे, जब तक अब्दुल मुत्तलिब नहीं समझ में आएंगे, अबू तालिब नहीं समझ में आने वाले। जब तक अबू तालिब नहीं समझ में आएंगे, जब तक अब्दुल्ला नहीं समझ में आएंगे, ना तो अली समझ में आएंगे, ना तो रसूल समझ में आएंगे। तो मुझे बहस यह है नहीं कि कौन काफिर है कौन मुसलमान है। मैं मुसलमान की बात ही नहीं करता,
मैं बात करता हूँ मोमिन की। अल्लाह कुरान में ये नहीं कह रहा है कि मुसलमान कामयाब है, अल्लाह कुरान में ये कह रहा है कि मोमिन कामयाब है। और मोमिन मोमिन फितरत आती है माँ और बाप। जब जब औरत हामिला होती है तो अक्सर बूढ़े लोग बोलते हैं कि ये करो ये मत करो। क्यों? फलाना अमल तुम्हारे कोख के अंदर जो बच्चा है उस पर असरात छोड़ता है, असरात छोड़ता है, यानी सिफात सिफात पैदा करता है। कुरान की ये आयत पढ़ा करो, इससे बच्चे में ये सिफात आएंगे। तो अल्लाह क्या बताना चाह रहा है कि मैं अच्छे सिफात माँ की कोख से बाप के सुलभ से देता हूँ। तो अगर अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदाकत के सिफात थे तो इंसान को ढूंढना पड़ेगा कि मोहम्मद के वालिद अब्दुल्ला के पास कौन से सिफात थे। फिर और आगे जाके ढूंढना पड़ेगा कि अब्दुल मुत्तलिब के पास कौन से सिफात थे। जब तक ये बात समझ में नहीं आएगी ना तो हुसैन समझ में आएंगे ना तो इमाम आसिम समझ में आने वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद। क्योंकि सारा का सारा प्रोसेस स्टार्ट हुआ है अब्दुल मुत्तलिब से। अब्दुल मुत्तलिब के 6 बीवियां थी, 6 बीवियां थी, मगर एक अब्दुल मुत्तलिब की एक ऐसी बीवी भी थी जिसका नाम है फातिमा, जिनके 3 बेटे और 2 बेटियां, जिनके 3 बेटे और 2 बेटियां। अब इंसान को अगर पूरा इस्लाम समझना है तो ये 3 बेटों को समझ ले और ये 2 बेटियों को समझ ले। एक बेटे का नाम था अबू तालिब, एक बेटे का नाम था अब्दुल्ला, एक बेटे का नाम था अज़ुबैर। ये वो ज़ुबैर नहीं है जो दुश्मनी करा, वो ज़ुबैर नहीं है। ये ज़ुबैर के इंतकाल रसूल की हयात में ही हो गया था, ये वो ज़ुबैर नहीं, नाम ज़ुबैर मगर अमल कोई और थे। तो 3 बेटे अब्दुल मुत्तलिब के, 3 बेटों में से एक का नाम अबू तालिब जिसने परवरिश की, तो एक मोहम्मद बना, एक अली बना, एक मोहम्मद बना एक अली बना। तो अबू तालिब को फितरत कंप्लीट फेथ होने की फितरत कहां से आई थी? आई थी अब्दुल मुत्तलिब से। अब जब तक अब्दुल मुत्तलिब समझ में नहीं आएंगे अबू तालिब समझ में नहीं आएंगे, जब तक अबू तालिब नहीं समझ में आएंगे तो परवरिश अबू तालिब नहीं समझ में आएंगी, जब तक परवरिश नहीं समझ में आएंगी तो ये समझ में ही नहीं आएगा रसूल कैसे बनता है, इमाम कैसे बनता है। परवरिश किसे कहते हैं? और परवरिश से इंसान हबीज भी बन सकता, इंसान मोमिन भी बन सकता। अबू तालिब ने परवरिश की तो एक बड़ा मोहम्मद खातिमुन नबीय रहमतुल आलमीन और एक बड़ा अली, कौन अली? वलीउल मोमिनीन। एक सारी कायनात के लिए रहमत बना, एक सारे मोमिनों के वास्ते हिदायत बना, एक सारे मोमिनों के वास्ते हिदायत बना। किसकी परवरिश की वजह से? अबू तालिब की परवरिश की वजह से। अब अबू तालिब को परवरिश कहां से मिली थी? अबू तालिब को परवरिश मिली थी अब्दुल मुत्तलिब से। वही अब्दुल मुत्तलिब का और एक बेटा था, और एक बेटा था जिसका नाम था अब्दुल्ला, जिसकी पिशाची में नूर मोहम्मद अल्लाह रख दिया था। जिसकी पिशानी में नूरे मोहम्मद रख दिया था। कहां भटक रहे हो? अबू तालिब मुसलमान थे या नहीं थे? कलमा पढ़े या पढ़े?
सिलसिले मोमिन शुरू हुआ, जिसकी वजह से सिलसिले मोमिन शुरू हुआ, जिसकी वजह से मोहम्मद आए, जिसकी वजह से इमाम आए, जिसकी वजह से इमाम आए, जिसकी वजह से मोहम्मद आए। अल्लाह क्या कहता है कि मोमिन हो तो कामयाबी चखोगे। तो मैंने सोचा कि हर इंसान अश्रम में अलग अलग मौजू पढ़ता है, कि मैं सोचा कि पहला अश्रम मैं शुरू करूं अब्दुल मुत्तलिब से, खत्म करो इमाम जमाना तक। ताकि अपने को अव्वलना मोहम्मद, औसतना मोहम्मद, आखिरना मोहम्मद, कुल्लना मोहम्मद समझ में आ जाए कि हमारा पहला भी मोहम्मद है, यानी हमारा पहला अब्दुल मुत्तलिब मोहम्मद, हमारा बीच वाला भी मोहम्मद, हमारा आखिरी भी मोहम्मद, इमाम ज़माना भी मोहम्मद। मुझे ये कोशिश करना है कि मैं मोहम्मद, कौन मोहम्मद, मोहम्मद नबी सारे कहते हैं, मोहम्मद रसूल सारे ने समझाया, मोहम्मद खातिमुन नबी सबने बताया, मोहम्मद अमीन अल्लाह सबने बताया, मोहम्मद रिसालत अल्लाह सबने बताया, मोहम्मद खातिमुन नबी सबने बताया, मुझे मोहम्मद मोमिन बताना है। कौन मोहम्मद? जो सिद्दीकुल मोमिनीन है, इसी वजह से अली वली मोमिनीन बने, क्योंकि सिद्दीकुल मोमिनीन अली की परवरिश की। देखो ये सिलसिला कितना चेंज आई थी, अब्दुल मुत्तलिब ने परवरिश की अबू तालिब की, अब्दुल्ला की अज़ुबैर की, अब्दुल्ला के पास आए मोहम्मद, अबू तालिब के पास आए अली। तो अब सोचो अब्दुल मुत्तलिब के कंप्लीट फेथ पे उस फेथ क्रिएटर को कितनी मोहब्बत थी कि उसी के घर में तीन रखा रखा और तीनों के इर्द गिर्द पूरा इस्लाम फैलता है। अब्दुल्ला, अबू तालिब और अज़ुबैर, ये तीनों के तरफ फैलता है इस्लाम। ये तीनों के अलावा कहीं और से बता दो मुझे हिदायत, इमामत या रिसालत। रिसालत खत्म हुई अब्दुल्ला के पास, सही है, इमामत शुरू हुई अब्दुल्ला अबू तालिब के घर से। सुभानअल्लाह, बेशक। और दोनों बेटे हैं किसके? अब्दुल मुत्तलिब के। और अल्लाह कहता है कि मैं कामयाबी मोमिन के पास, मोमिन के सर पे मैं कामयाबी का सेहरा बंदूक का। तो अगर मेरा बेटा या आपका बेटा बहुत सक्सेसफुल हो जाए तो इसमें बाप की कामयाबी है या नहीं? कायनात में रसूल और अली के से बढ़ के भी कोई सक्सेसफुल है? कामयाबी के मीजान पे, स्केल पे अली और मोहम्मद और अली से बढ़ के भी कोई कामयाब है? तो इनकी कामयाबी अभी अब्दुल्ला की कामयाबी, इनकी कामयाबी अभी इनकी कामयाबी, अबू तालिब की कामयाबी अभी। बेशक, मुझे नहीं कुछ लेना देना नहीं अबू तालिब कलमा पढ़े या ना पढ़े, कलमा तुम्हारे लिए है, मोमिन के लिए है ही नहीं कलमा। इनकी कामयाबी अब्दुल्ला की कामयाबी, इनकी कामयाबी अबू तालिब की कामयाबी, अबू तालिब की और अब्दुल्ला की कामयाबी अब्दुल मुत्तलिब की कामयाबी। तो ये अब्दुल मुत्तलिब की कोसी कामयाबी थी जिसके वजह से अल्लाह जो है अब्दुल मुत्तलिब को चुना अबू तालिब के लिए, अब्दुल्ला के लिए और अज़ुबैर के लिए। ये क्या कामयाबी थी?
अल्लाह कहता है, अल्लाह क्या कहता है, खत अफलहा खत अफलहा मोमिनून के मैंने खत मैंने कलम तोड़ दिया, कामयाबी लिख के कलम तोड़ दिया। किसके लिए कामयाबी लिख दिया? मोमिनीन के लिए कामयाबी लिख दिया। तो ये अबू अब्दुल मुत्तलिब के पास ये कोसी कंप्लीट फेथ वाली कामयाबी थी, जिसके वजह से अबू तालिब और अब्दुल्ला आए तो इनके पास ही आए। और जब तक ये दोनों अब्दुल मुत्तलिब के पास क्यों आए नहीं समझ में आएगा, तो इन्होंने जमाना नहीं समझ में जब तक अब्दुल मुत्तलिब नहीं समझ में आएंगे, रसूल अकरम की मेहनत समझ में नहीं आएगी। जब तक अब्दुल मुत्तलिब समझ में नहीं आएंगे, अबू तालिब का रसूल को बचाना परवरिश करना समझ में नहीं आएगा। जगह बदल बदल के अपने बेटों को सुलाना समझ में नहीं आएगा। यानी ये सब समझने के लिए वो अहम चीज समझना पड़ेगा जिसकी वजह से अल्लाह ने अब्दुल मुत्तलिब को चुना। चुनके दोनों चीज यानी मोस्ट सक्सेसफुल चीज रखी तो सुन सुखी एक रिसालत एक दोनों ने की सुनी सुन अब्दुल मुत्तलिब के ही दो बेटे तीन बेटे अबू तालिब अब्दुल्ला अब्दुल्ला के पास आए रसूल, अबू तालिब के पास आए अली मुर्तजा। तो ये क्या खास खूबी थी अब्दुल मुत्तलिब की? अल्लाह कहता है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कद अफलहा मोमिनून अल्लदीना हुम फी सलातिहिम सलातिहिम खाशिऊन। दूसरी आयत आप लोगों को मालूम है या नहीं कि सूरतुल मोमिन सूरतुल मोमिनून आया से हल के लिए किसी ने रसूल से तफसीर पूछा सूरतुल मोमिनून की, तो रसूल ने कहा सूरतुल मोमिनून पढ़ते जाओ अली के सिफात देखते जाओ, सूरतुल मोमिनून पढ़ते जाओ फितरत अली पे नजर डालते जाओ, फितरत अली पे नजर डालते जाओ, सूरतुल मोमिनून पढ़ते जाओ अली को देखते जाओ, सूरत समझ में आएगा, सूरत समझ में आएगा। क्या कह रहे हैं रसूल कि अली को देखो मोमिनीन मोमिनून का सूरा समझो। सही है, तो अल्लाह क्या कहता है सूरत मोमिनीन? अल्लाह 10 सिफात बयान करता है कि मोमिन किसे कहते हैं, मोमिन किसे कहते हैं। तो मेरी ये 10 नाइट्स ये 10 रातों में ये कोशिश होगी कि ये हर एक सिफात अब्दुल मुत्तलिब से लेके इमाम ज़माना तक बता दूंगा कि सूरतुल मोमिनून की ये 10 सिफात मोमिन वाले कहां से शुरू हुए और कहां तक गए। ये शुरू हुए अब्दुल मुत्तलिब से, गए कहां तक? इमाम ज़माना तक। जब ये 10 सिफात समझ में आ जाएंगे तो तुम्हारे को किसी को कहना नहीं पड़ेगा भाई नमाज पढ़ ले, ये नहीं कहना पड़ेगा खुश दे दे, ये कहना नहीं पड़ेगा कि फर्श अज़ा उछाले, ये कहना नहीं पड़ेगा कि इमाम हुसैन के लिए रोले, ये कहना नहीं पड़ेगा कि रोजा रख ले। ऑटोमेटिक इंसान में आती जाएगा, क्योंकि जब सिफात मोमिन इंसान में बढ़ते जाएगी ये अमल खुद ब खुद आते जाएंगे। जब ये अमल खुद ब खुद आते जाएंगे तो तुम पहली मंजिल पार करोगे जन्नत वाली और आखिरी मंजिल तक पहुंचोगे फर्श अज़ा वाली। तो पहली मंजिल से लेके आखिरी मंजिल तक पहुंच जाओ। सिर्फ ये 10 क्वालिटीज
जो अल्लाह मोमिन वाली सूरत मोमिनून में बयान कर रहे हैं अपने आप में ढूंढने की कोशिश करने से। ये पहली क्वालिटी क्या कह रहा है? पहली आयत कहता है कि सिर्फ मोमिन कामयाब है, सिर्फ मोमिन कामयाब है। हमने साबित कर दिया कि रसूल अकरम मोमिन है। मोमिन ने सिफात आई किसके वजह से? अब्दुल्लाह की वजह से। अब्दुल्लाह मोमिन बने किसकी वजह से? अब्दुल मुत्तलिब की वजह से। अब्दुल मुत्तलिब मोमिन बने किसकी वजह से? अब्दे मनाफ की वजह से। अब यह सिलसिला कहां तक जाएगा? यह सिलसिला जाएगा इब्राहिम और इस्माइल तक। मुझे वहां तक जाना नहीं, मुझे वहां तक ही जाना है जहां पर लोगों को यह इतराज करना पड़े या नहीं पड़े। मुझे मुसलमान साबित ही नहीं करना है, मुझे मोमिन साबित करना है। और कामयाबी मुसलमान की नहीं है, कामयाबी मोमिन की है। इसलिए रसूल कहने लगे कि बाप मेरे 73 फिरके हो जाएंगे, सब फिनार होंगे, वाहिद सिर्फ एक फिरका होगा जो जन्नत में जाएगा, वही मोमिन वाला फिरका है, वही अबू तालिब अब्दुल मुत्तलिब वाला फिरका है जो जन्नत में जाएगा, जो जन्नत में जाए। तो यह तो बात साबित हो गई कि रसूल के बाबा रसूल मोमिन, रसूल के बाबा मोमिन, रसूल के दादा मोमिन, अली मोमिन, अली के बाबा मोमिन, अली के बाबा मोमिन, अली के दादा मोमिन। तो अब्दुल मुत्तलिब में वो कौन सी क्वालिटी थी जिसकी वजह से अल्लाह की इतनी बात पसंद आ गई कि अल्लाह ने कहा कि ऐ अब्दुल मुत्तलिब, अगर आप मैं रिसालत खत्म करूंगा तो तेरे सुलूक से, इमामत शुरू करूंगा तो तेरे सुलूक से, इमामत शुरू करूंगा तो तेरे सुलूक से। तो आप अपने को क्या देखना है कि अब्दुल मुत्तलिब में वो खास बात क्या थी? तो अल्लाह कहता है खास खास मोस्ट एसेंशियल क्वालिटी, यानी अ परफेक्ट एंड द मोस्ट एप्ट क्वालिटी ऑफ अ मोमिन क्या है? अल्लदीना हुम फी सलातिहिम खाशियून, जो अपने आप को अल्लाह के सामने आजिज समझे, खाश खाश बिल्लुगा अरबिया खाश, यानी जो अपने आप को अल्लाह के सामने बेबस मान ले, यानी कंप्लीट सरेंडर अल्लाह के सामने। कम का आप लोग मेरे साथ हैं या नहीं? बोर तो नहीं हो गए? नारे हैदरी, नारे लम तर सलावा, अल्लाह सल्ले अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। कहते हैं कि असल से सूद प्यारा, हर दादा जो है अपने पोते को ज्यादा चाहता है, और हर पोता जो है अपने दादा को ज्यादा चाहता है, दादा अपने आप को अपने पोते में देखता है। सही है ना? इसलिए आदमियों में रिवाज है कि जब पोता होता तो दादा का नाम देते हैं। तो क्यों इतना घबरा घबरा के सुन रहे हैं? मैं खैबर के उखाड़ने वाले के दादा के बात कर रहा हूँ, मरहब को पछाड़ने वाले के दादा की बात कर रहा हूँ। क्या कह रहा है अल्लाह? अल्लाह कह रहा है कि मोमिन की बेहतरीन क्वालिटी वो है जो वो दुआ करे, जो दुआ तो सल्ली सिर्फ नमाज को नहीं कहते, सलात एक रुकून है, सलात सिर्फ नमाज को नहीं कहते, दुआ भी सलात। मिथिल गैस कि तुम सलाते मैयत पढ़ते, सलाते मैयत क्या है? पूरी की पूरी मुकम्मल दुआ है। आप 5 वक्त की नमाज पढ़ते, नमाज हम के परवरदिगार से शुरू होती है, दुआ पे खत्म होती है। सही है या नहीं? 5 वक्त की नमाज हम्द से शुरू होती, अल्लाहु अकबर से शुरू होती, रसूल और आले मोहम्मद पे सलाम भेज के दुआ से खत्म होती। सलाम भेजना क्या है? कि रहमत भेजने पे सलाम, यानी दुआ भी
सल्ली में आता है तो अल्लाह क्या कहता है कि अल्लाह कहता है कि बेहतरीन क्वालिटी मोमिन की क्या है, अल्लदीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, ये वो लोग हैं जब सलात करते हैं तो अपने आप को खुदा के सामने आजिज समझते हैं। तो अब समझ में आया अली की रूह नमाज पढ़ते वक्त क्यों निकल जाती थी, अब समझ में आया अली के पैर में से जब तीर निकालते थे नमाज के वक्त तो अली को समझ में नहीं आता था। तो अली ये मुकम्मल ईमान सीखे कहां से, अली की फितरत में ये मुकम्मल ईमान कहां से आया? तो मुझे ये साबित करना है अल्लाह ताला जो पहले सेकंड आयत सूरह मोमिनून की कह रहा है ये क्वालिटी थी अबू तालिब के अंदर, ये क्वालिटी थी अबू तालिब के अंदर। इस क्वालिटी के दो अहम रुकून है, एक दुआ, दूसरा अपने आप को कंप्लीट परवरदिगार के सामने सरेंडर कर देना, रिदन बे कदाई व तस्लीम लि अम्रे, अल्लाह रिदन बे कदाई व तस्लीम लि अम्रे। आशुरा में आप ये अमल करते हैं ना, इमाम हुसैन ने अमल करके बताया कि अपने आप को खुदा के सामने आजिज कैसा बताना है, अपने आप को खुदा के सामने कैसा कंप्लीट सरेंडर करना है। जब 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 कुफार मक्के को मक्के के ऊपर हमला करने आए, दो जने मक्के पे हमला करने, एक हमला हुआ अब्दुल मुत्तलिब के जमाने में, तो अब्दुल मुत्तलिब बने हैं, और एक हमला हुआ बाद हुसैन इब्न अली के बाद यजीद ने किया, दो हमले हुए तो कंप्लीट सरेंडर किसे कहते हैं? तो अल्लाह इसका भी जवाब देता है कि ये कंप्लीट सरेंडर वाला मोमिन कौन है, ये कंप्लीट सरेंडर वाला मोमिन कौन है? अगर मैं ये खाली बात करूं कि कंप्लीट सरेंडर वाला मोमिन अब्दुल मुत्तलिब है तो लोग बोलेंगे ये तो तेरी मनगढ़ंत बातें हैं, तो अल्लाह ने इसकी भी गुंजाइश नहीं रखी। अल्लाह ने इस सूरत मोमिनून की साथ बाद बाद एक और सूरा भी नाजिल किया जिसे कहते हैं सूरतुल फील, सूरतुल फील क्या है, सूरतुल फील क्या है? अगर आप सूरा पढ़ेंगे तो ये पूरा वाकया है जिसमें अल्लाह कहता है एक काफिर था मेरा घर था और एक मोमिन था। एक काफिर था, एक मेरा घर था, एक मोमिन था। काफिर चाह रहा था कि मेरा घर टूट जाए, मोमिन चाह रहा था कि मेरा घर बच जाए। क्या कहने, मोमिन चाह रहा था कि मेरा घर बच जाए। अब जाके तारीख ढूंढो, ये सूरतुल फील है क्या? सूरतुल फील में किसका जिक्र है? अब्राहा का जिक्र है। अब्राहा कौन था? ये वो राजा था जो अब्दुल मुत्तलिब के जमाने में काबे पे चढ़ाई कर दी थी, काबे पे चढ़ाई करी थी। जब काबे पे चढ़ाई करी करने से पहले दूर एक जगह खियाम किया, खियाम करके कहा कि इस काबे के मुतवल्ली को बुलाओ। कंप्लीट प्रेयर किसे कहते हैं मैं बता रहा हूं, इस काबे के मुतवल्ली को बुलाओ। तो काबे के मुतवल्ली कौन थे उस जमाने में? काबे के मुतवल्ली थे अब्दुल मुत्तलिब। तो अब्राहा ने अब्दुल मुत्तलिब को बुलाया, कहा कि मैं इस काबे की ईंट से ईंट नाउदुबिल्लाह बजा दूंगा, मैं इसे गिरा दूंगा, मैं इस पे चढ़ाई कर रहा हूं, तुम्हें कुछ कहना है? तो अब्दुल मुत्तलिब ने बस एक ही बात कहा, मुझे कुछ नहीं कहना है, तू जाने, उसका मालिक जाने। ईमान बता रहा हूं, तू जाने, इसका मालिक जाने, तेरी जो मर्जी कर, वयम करून वयम करून ना, वल्लाहु खैरुल माकिरीन।
قرآن کی آیت کی تفسیر بیان کر رہے ہیں ابو طالب اور تم بولتے ہیں کہ ان کا بیٹا کلمہ پڑھا یا نہ پڑھا اس کی پرورش سے محمد بنا یا نہیں بنا. عبد المطلب نے کہا تو جانے اس کا مالک جانے میں میری بات کرنے آیا. تو ابراہ نے پوچھا تم تمہاری کیا بات کر رہے ہیں؟ تو کہا کہ تم میرے میں جیسا اللہ کفیل ہے کعبے کا میں کفیل ہوں میری خواب کا. ابو طالب رسالت پیغام رسالت اور امامت سمجھا رہے ہیں. امامت کسے کہتے ہیں؟ جو ہدایت دے جو محفوظ کرے. امامت کسے کہتے ہیں؟ کیا کہہ رہا ہے اللہ قرآن میں کہ اے رسول سن تم صرف پیغام دینے والے ہیں پیغام پہنچا دو ہدایت پہنچانا ہمارا کام ہے اور ہم ہر قوم کے پاس ایک ہادی رکھے. تو ابو طالب ہادی بھی بتا رہے ہیں اور پیغام پہنچا رہے بھی ہیں. ہادی کو بھی بتا رہے ہیں اور پیغام بھی بتا رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ میں کفیل ہوں میرے امت کا. میری ڈیوٹی ہے کہ میں میری امت کو بچا لوں. اس کی ڈیوٹی ہے وہ اپنا گھر بچا لے گا. میں آیا تیرے پاس یہ بات کرنے کے لیے. تو میرا جو سامان ضبط کرا ہے تو وہ دے دے. جب تک یہ نہیں سمجھ میں آئے گا صلح حسن با خدا نہیں سمجھ میں آئے گا. You will not understand what is compromise. Compromise سے بھی دشمن کی پیٹھ کیسے توڑتے ہیں یہ جب تک سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک ابو طالب کا کمپرومائز نہیں سمجھو گے. جب تک ابو طالب کا کمپرومائز نہیں سمجھو گے صلح حسن بھی سمجھ میں نہیں آنے والا. کیا کہہ رہے ہیں؟ ابو طالب کمپرومائز دے رہے ہیں. ابراہ کو کہہ رہے ہیں کہ میں کمپرومائز کرتا ہوں. تو میرے چیزاں مجھے لوٹا دے یہ امانت ہے میری قوم کی. تو جا جو کرنا ہے کر لے. حسن نے کیا کہا؟ تو مجھے شریعت دے دے جا تجھے جو کرنا ہے کر لے. میری شریعت میں تو دخل نہیں دینا اس لیے تو مجھے ٹیکس دے کیونکہ میں تجھے مسلمان ہی نہیں سمجھتا. ٹیکس کافر سے لیتے تھے. یا ابو عبد المطلب کیا کر رہے ہیں؟ تو میری چیزاں مجھے واپس کر دے جا تجھے جو کرنا ہے. ابراہ شجرے خبیثہ سے تھا. اسے علم غیب کی بات ہی معلوم نہیں تھی. اسے ایمان غیب کا پتہ ہی نہیں تھا. بات میں آ گیا ابو طالب کہا کہ یہ تو بہت اچھا سوچا ہے اب اللہ کا گھر رہے گا ہی نہیں تو اللہ کی بات کرنے والا کوئی ہوگا نہیں. تو ابو طالب عبد المطلب مسکرائے. خیر the truce was reached. کمپرومائز ہوا. ابراہ نے عبد المطلب کے چیزاں ان کو لوٹا دیا. عبد المطلب وہ لے کے جب واپس گئے تو ساری اپنی قوم کو بولے کہ تم جاؤ پہاڑیوں میں چھپ جاؤ اور جب تک میں نہیں کہوں گا باہر نہیں آنا. میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ پہاڑیوں پہ جا کے رکو میرے بعد جب تک میری بات نہیں پہنچے. پہاڑیوں کو چھوڑنا نہیں ہے صرف محمد کی بات نہیں ہے یہ عبد المطلب کی بات تھی. پہاڑیاں چھوڑ کے صرف محمد کے اصحاب نہیں بھاگے عبد المطلب کے بھی اصحاب بھاگے. تو اولنا محمد آخرنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد. جو ابو عبد المطلب کرے وہ محمد بھی کیے. تو خیر عبد المطلب نے کہا کہ جو پہاڑوں پہ چڑھ جاؤ اور جب تک میں نہ کہوں آنا نہیں. تو ساری قوم نے پوچھا یا امیر آپ کیا کرو گے؟ تو بولے اس کا جو مالک ہے اس سے بات کروں گا اور اس کے حدود میں رہوں گا. اس کا جو مالک ہے کس کا مالک ہے؟ کعبے کا مالک جو ہے
क्या बता रहे हैं अब्दुल मुत्तलिब? अल्लाह एक की गवाही दे रहे हैं, इसका जो मालिक है रब्बे काबा, रब्बे काबा इसका जो मालिक है, इसके हुदूद के अंदर, इसके प्रोटेक्शन के अंदर मैं रहूंगा और दुआ करूंगा। अल्लाह क्या कह रहा है? मोमिन कौन जो अपने आप को मेरे विल के सामने पूरा सरेंडर कर दे और मेरे से दुआ मांगे, और मेरे से दुआ मांगे। अब्दुल मुत्तलिब कह रहे हैं तुम लोग जाओ, छूट जाओ और मैं काबे के हुदूद में रहूंगा। वैसे ही हुआ, काबे के हुदूद में अब्दुल मुत्तलिब अपने खानवादे को लेके रहे। उधर से अब्राहा चला, अब्राहा के हाथी का नाम था महमूद। अब्राहा के जो सुम्मे खतरनाक हाथी था उसका नाम था महमूद। उधर से महमूद के साथ अब्राहा चला, इधर से अब्दुल मुत्तलिब अपने हाथ बुलंद करे। अल्लाह क्या कह रहा है? अल्लदीना हो फी सलातिन खाशियों, ये जो मोमिन वो है जो अपने आप को मेरे सामने पूरा सबमिट कर दे और दुआ करे। उधर अब्दुल मुत्तलिब दुआ के लिए हाथ बढ़ाए, इधर इधर क्या हुआ? महमूद काबे के हुदूद के बाहर रुक गया। अब्राहा महमूद को खूब पीटा मगर महमूद आगे नहीं बढ़ा, महमूद आगे नहीं बढ़ा। उधर अब्दुल मुत्तलिब की दुआ पूरी हुई, ऊपर से आसमान से परिंदे चले, एटम बम लेके आए, पूरी अब्राहा अब्राहा की फौज मर गई। किस वजह से मर गई? वो दुआएं अबू तालिब की वजह से। अब्दुल मुत्तलिब ने दुआ करके काबा बचाया, हुसैन इब्न अली ने लगता है कह के काबा बचाया। जब इस काबे में बात आई, या अब्दुल मुत्तलिब ठहरे हुए, या हसन ठहरे, या अली ठहरे, या हुसैन ठहरे, या ज़ैनुल आबिदीन ठहरे, आप समझ में आया क्यों ठहरे? क्योंकि ये रिवाज था दादा का, ये दादा से अपने पूर्वज से ये रिवाज लेके आए थे, ये अपने पूर्वज से ये रिवाज लेके आए थे। इमाम अली बेशक इमाम है लेकिन इमाम के साथ इमामुल मुत्तकीन भी है, वलीउल मोमिनीन भी है। ये मोमिनत इमाम अली सीखी किससे? अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब से, अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब से। तो अब्दुल मुत्तलिब ने दुआ के लिए हाथ बढ़ाया, उधर से परिंदे चले। अच्छा, अल्लाह कह रहा है कि मैं ऐ रसूल अकरम काफिर के लिए दुआ नहीं मांगता, ना तो मैं काफिर के लिए अपनी रहमत देता, ना तो मैं काफिर के लिए दुआ कबूल करता। तो फिर अब्दुल मुत्तलिब थे क्या? अब्दुल मुत्तलिब थे क्या? अब्दुल मुत्तलिब थे क्या? फिर अल्लाह कहता है कि मैं अल्लाह इन मोमिनों के लिए इनके अल्फाज में कामयाबी रखी, इनके अल्फाज में कामयाबी रखी। जैसे ही अब्दुल मुत्तलिब ने हाथ उठाया तो अल्लाह ने जवाब दिया, घबराना नहीं अब्दुल मुत्तलिब, मैं ना के सिरे सुलभ में अपने आखिरी नबी भी रख दूंगा, अपना पूरा इमामत का सिलसिला रख दूंगा, अपनी पूरी इमामत का सिलसिला रख दूंगा। तो ये कोई मिराकलस बात या कोई अजीब बात नहीं है कि जब जब शरीयत मोहम्मदी को जरूरत पड़ी, या मोहम्मद ठहरे, या मोहम्मद ठहरे, या वो आखिरी मोहम्मद ठहरेगा, या मोहम्मद ठहरे, या अली ठहरे, या हसन ठहरे, या हुसैन ठहरे। इसी काबे के लिए एक वक्त वैसे भी आया जब हुसैन को समझ में आ गया कि मेरे दादा ने जिस दुआ से इस काबे को बचाया, मेरे परदादा ने जिस मेहनत से इस काबे को बचाया, आज इस काबे की बेहुर्मती होने वाली है। क्यों बेहुर्मती होने वाली है? आगा हुसैन ने कहा कि मैं ये काबे की हुर्मत बहुत अजीज जानता, मैं नहीं चाहता कि इस काबे की हुर्मत मेरे खून से खराब हो। हाय हुसैन आप वो जिसके कदम पे काबा झुक जाए, हुसैन आप वो जिसके कदम पे काबा झुक जाए। मगर हुसैन कहते हैं नहीं नहीं, तुमको समझ में नहीं आएगा, मुझे मेरे विरासत की पूंजी को बचाना है, मुझे मेरे विरासत को कामयाबी देनी है,
मुझे मेरे दादा ने जो दुआ मांग के इस काबे को बचाया है, मैं इसकी तरफ जाने नहीं दूंगा, मैं इसकी तरफ जाने नहीं दूंगा। जब हुसैन को समझ में आ गया कि इन हाजियों के बीच में मेरे खातिल भी है, हुसैन ने अपनी बाएं जानिब देखा, अपनी सीधी जानिब देखा, भैया अब्बास को बुलाया और कहा कि ऐ भैया, मैं चाहता हूं कि मैं हज उम्रे में तब्दील कर दूं, तो अब्बास ने कहा, मेरे मौला, हज बस कुछ ही दिन के बाद है, क्यों तब्दील कर दोगे मेरे मौला? तो हुसैन कहते हैं कि अगर मोहम्मद की शरा के लिए मेरे हुसैन के जिस्म की जरूरत है, मैं जिस्म देने को तैयार हूँ, मैं मेरी औलाद को कुर्बान करने को तैयार हूँ, मगर मैं हुसैन नहीं चाहता कि इब्राहिम की मेहनत जाया हो, इस्माइल की मेहनत जाया हो, अब्दुल्ला की मेहनत जाया है, अबू तालिब की मेहनत जाया है, मोहम्मद मुस्तफा की मेहनत जाया है, अब्दुल मुत्तलिब की मेहनत जाया है। मैं हुसैन चाहता हूं तो मैं काबा छोड़ दूं, जैसे ही ये सुना, अबुल फजल अब्बास बहुत फैज में आ गए, हुसैन आगे बढ़े, अब्बास को सहारा दिया, अब्बास को समझाया, कहा कि ऐ अब्बास, यही मशीयत परवरदिगार है, ये मशीयत वो परवरदिगार है कि मैं बेगस और बिना पानी के गरीबुल वतन खत्म हो जाऊं, ऐ अब्बास, मुझे काबे से जाना है, हुसैन इब्ने अली काबे से जाने लगे। जब जाने लगे तो हुसैन ने अपने दादा की सुन्नत की, जैसे दादा ने दुआ मांगी थी रो के ऐ परवरदिगार अपने काबे को बचा लेना, वैसे ही हुसैन ने दुआ अरफा पढ़ा। दुआ अरफा पढ़ के हुसैन अपनी दाढ़ी को पकड़ के ऐसा रो रहे थे जैसे कि शेरखार बच्चा अपनी माँ से जुदा हो जाता, हुसैन काबे की जानिब देखते जाते थे, फूट फूट के रोते थे, कहते थे, है काबा, गवार है ना कि मैं अब उस सफर पे जा रहा हूँ जिस सफर पे मुझे अजीम कुर्बानियां देना पड़ेगा ताकि तेरी इज्जत बच जाए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिदा नकदाई व तस्लीमन लिअम्रिहि।